बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो। तो वो है कि मैं आपको दिखाऊंगी कि आप लोग घर पे बैठ के कैसे अपने हेयर को क्रीम करोगे। तो उसके लिए आपको चाहिए क्रीम्पर। तो ये है आइकॉनिक का मिनी क्रीम्पर। तो ये मैंने अमेज़ॉन से परचेज़ किया है, वो भी ऑफ़र में, और मुझे ये बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में मिला है। तो इसको यूज़ करने से पहले आप अपने बाल पे एलोवेरा जेल या फिर आपके पास हीट प्रोटेक्टर है तो वो भी यूज़ कर सकते हो। अगर वो नहीं है तो आप लोग एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हो। तो क्योंकि ये बहुत ही गर्म हो जाता है, तो आप ऐसे अगर यूज़ करोगे तो आपका बाल डैमेज भी हो सकता है। तो उसके लिए आप लोग अपने बालों पे एलोवेरा जेल या फिर हीट प्रोटेक्टर जो है वो यूज़ कर सकते हो। और उसके लिए और एक चीज़ चाहिए, एक हैंकी चाहिए, क्योंकि ये छोटा है ना साइज़ में, तो ये बहुत गर्म हो जाता है। तो आप इस साइड से इसको पकड़ने के लिए ये हैंकी चाहिए। तो आप ऐसे पकड़ के फिर आप कर पाओगे। और मैं ले लूँगी एक हैंकी, क्योंकि ये बहुत गर्म हो जाता है। और हैंकी की मदद से अगर मैंने इसको टच किया तो मेरा हाथ नहीं जलेगा। अगर मैंने ऐसे ही इसको पकड़ लिया तो मेरा हाथ भी जल सकता है। तो मैं दिखाती हूँ कि मैं कैसे करती हूँ घर पे बैठ के।
ट्रिम करने से आपके बालों में बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूम आ जाता है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी है कमेंट करके बता देना प्लीज़। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट करके बता देना कि आप लोग नेक्स्ट किस टाइप की वीडियो देखना चाहते हो।